जलाल ने इंस्टाग्राम में सैलाब मुतासरीन के साथ एक वीडियो अपलोड की और लिखा कि तुर्क जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। सैलाब की तबाही से 4 करोड़ अफराद बेघर हो गए। सैलाब की तबाही से 4 करोड़ अफराद बेघर हो गए, जबकि हज़ारों अमवात हो गई। उन्होंने अपने फॉलोअर से पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए अतियात जमा करवाने की भी दरख्वास्त की। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद मालूमात का सिलसिला आप तक जारी रहे।